साथियों, अगर मैं आपसे कहूँ कि ये जो जमीन पर बिखरा हुआ कचरा दिख रहा है, यही आगे चलकर एक शानदार चीज बनने वाला है, तो क्या आप मानोगे? ये कोई बर्फ नहीं, ये है बेकार पड़ा थर्माकोल, जिसे हम अक्सर बिना सोचे समझे फेंक देते हैं। लेकिन जरा ध्यान से देखिए कैसे इसे छोटे छोटे टुकड़ों में तोड़ा जा रहा है, क्योंकि यहीं से शुरू होता है असली जादू। थोड़ी मेहनत, थोड़ा दिमाग और यही कचरा बन जाता है एक शानदार और काम की चीज। आज के समय में जहाँ हर चीज महंगी होती जा रही है, वहाँ ऐसे आइडियाज न सिर्फ पैसे बचाते हैं बल्कि आपको बनाते हैं स्मार्ट। तो अगली बार कुछ भी फेंकने से पहले एक बार जरूर सोचिए। और हाँ, दुर्गा माँ की कसम, लाइक सब्सक्राइब जरूर करना।